मोहित बूब का रतन। ऊपरला पोर्शन की फिटिंग सीढ़ी से लेकर नीचे ताजी के ऊपर टंकी की। यहाँ है कि दोनों पैर बन गए। 7 वारदा ऊपर टंकी नीचे आ जाएगा। यहाँ से होते नीचे चलेगी और यहाँ से होते इधर से दिखड़ गई। यहाँ से घूम के इधर से चलेगी। और इधर आकर ऊपर चढ़ेगी। बाथरूम के बाहर वॉश बेसिन का पॉइंट यहाँ लगी पेनेट्री। ठीक, ये हो गया हमारा इनसीट का पॉइंट। अब बढ़ गया बाथरूम में सिस्टम का पॉइंट, जेट का पॉइंट। कंसील्ड डब्बा 20 ये क्रॉस ओवर लग का बन गया हमारा बाथरूम का फिटिंग। पाइप थे 10 इंच छोड़ का। ये प्लस और गया डब्बी थे नीचे इतनी चल जाए। इधर पहुँच गया मंग रही है गीजर का पॉइंट और टैंक पॉइंट। जाते हैं यहाँ से टी लग के बाहर कर रहे हैं गैलरी में छज्जे पे। और ऊपर ये गीजर का पॉइंट। मोहित रतन बूब का।